जोहार नमस्कार। मैं वैद्य गंगाराम मांझी आप सबों के बीच उपस्थित हूँ एक बहुत ही दिव्य और ढेर सारे औषधीय गुणों से परिपूर्ण औषधीय पौधे के साथ, जिसका नाम है दोस्तों बड़ी कटेरी। परंतु ज़्यादातर लोग इसको वन बैगन के नाम से ही जानते हैं, क्योंकि यह औषधीय पौधा बिल्कुल बैगन के पौधे की तरह ही दिखता है। दोस्तों, यदि मैं इसके औषधीय गुणों की बात करूं, तो यह औषधीय पौधा अकेले 40 प्रकार के कफ रोग एवं 80 प्रकार के वात रोगों की मुख्य औषधि है। इसके प्रयोग से गठिया अमवात, घुटने का दर्द एवं सूजन, साइटिका एवं सभी प्रकार के कफ खांसी के रोग, सीने का दर्द, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, बच्चों का निमोनिया, पेट एवं मल द्वार के कीड़े, दांत के कीड़े, पेट का दर्द, वायुगोला, बवासीर इत्यादि सभी रोग बड़ी ही आसानी से दूर होते हैं। दोस्तों, इस औषधीय पौधे का प्रयोग नपुंसकता को दूर करने के लिए भी सफलतापूर्वक किया जाता है। इसके लिए दोस्तों, इसकी ताज़ी जड़ की छाल 3 ग्राम को कूटकर गाय के दूध में डालकर उबालकर पिलाई जाए तो थोड़ी ही दिनों में खोई हुई मर्दानगी वापस लौट आती है। दोस्तों, अन्य रोगों में आप इसका डाल, पत्ता इत्यादि 25 से 30 ग्राम का काढ़ा का इस्तेमाल करें और बवासीर के मस्से एवं दांत के कीड़ों में इसके फलों की धूनी लगाया करें। और दोस्तों, खांसी में आप इसके फलों को घी में भूनकर भी सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे बड़ी कटीरी के औषधीय गुण एवं उपयोग। तो दोस्तों, आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।